देखिए फर्स्ट टाइम ट्राई कर रहे हैं कक्कड़ बनाना। क्यों फर्स्ट टाइम ही है ना? हाँ। अरे अच्छा अच्छा अच्छा। भाई लोग हमारे चले गए थे, अभी आए, काफी लेट हो गए। भाई कहाँ गए थे तुम लोग? और कभी आए जो छज्जे पर मेरी धड़कन ही रुक जाए, लगाकर घट से पर्दे को वो फिर धड़कन। क्या बात है, को ऐसे नहीं शुरू से दिखाता हूँ। हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? काफ़ी दिनों बाद आप सभी लोगों के लिए एक छोटा सा ब्लॉग लेकर आया हूँ। आज है 16 दिसंबर 2025 और आज जो है हम लोग हमारे सारे फ्रेंड्स शाम को एक महफिल जमाने वाले हैं। ये एरिया देख रहे हैं आप, यहाँ पे हम लोगों की शाम को काफ़ी अच्छी पार्टी होने वाली है, जिसमें हम लोग बना रहे हैं दाल टिक्कड़ बाटी और काफ़ी लोग शाम को आ रहे हैं गाइस। जितने भी हमारे मित्रगण लोग हैं सब लोग आ रहे हैं। और देखिए हमने एक डीजे का सामान सेटअप पूरा मंगा लिया। यहाँ पे एक शाम को काफ़ी अच्छी महफिल जमेगी। ये हमारे भाई है, इनकी गाड़ी है, पूरा सेटअप ये दोनों भाइयों का है। आपको दिखाएंगे आगे का प्रोग्राम। बाय बाय। तो गाइस जैसा आप सभी लोगों को पता है रात हो चुकी है और जहाँ तक है भाई मैं बहुत ज़्यादा लेट हो गया हूँ और मैंने एक प्लान बनाया था और सारे फ्रेंड्स जहाँ तक है आ गए हैं। आप देख सकते हैं गाड़ियाँ भाई खड़ी हुई हैं जहाँ पार्टी हो रही है। सभी लोगों का आगमन हो चुका है, लेकिन मैं भाई बहुत लेट हो गया हूँ। देखते हैं अंदर तैयारियाँ चल रही हैं, कौन कौन है सबसे आपको मिलाते हैं। ये वीडियो बनाने का पर्पज़ केवल यही है कि हमारी मेमोरीज़ बनी रहे। इन फ्यूचर अगर हम कभी इन वीडियोज़ को देखें तो भाई हमें लगे कि हाँ भाई वो दिन भी हमारे थे, वो दिन भी हमें याद आए। तो चलिए देखिए आप सबकी गाड़ियाँ खड़ी हुई हैं और देखते हैं भाई अंदर कौन कौन है। ये हमारे कार्तिक भाई हैं और ये हमारे दीपक भाई जासी ब्लॉग, इनको देखिए प्याज काटते हुए, ये दिन भी इनके याद आएंगे। ये हमारे मोनू भाई, ये हमारे साजिद भाई और ये मयंक अनुरागी। इन्होंने भाई ने ये पार्टी ऑर्गेनाइज की हुई है। और भाई देखो ये लड़कियां बैठी हुई हैं, ये लड़कियां बैठी हुई हैं, इन्होंने कुछ काम नहीं किया हुआ है। इन्होंने कहा है लड़के बहुत टैलेंटेड होते हैं तो आप ही लोग काम करिए, बट थोड़ा बहुत काम इन्होंने किया हुआ है। ठीक है भाई, हाँ इन्होंने थोड़ा थोड़ा काम अभी किया हुआ है। और आपको दिखाते हैं चूल्हे के पास हमारा क्या हो रहा है। ये देखिए ये भी लड़की कुछ काम नहीं कर रही है, बस खड़ी हुई है। ये हमारे डीजे वाले भाई हैं, मोनू भाई, इनका पूरा सेटअप लग गया है। ये हमारा एरिया रेडी है। ये देखिए ये अभी ये हमारे भाई हैं। अरे भाई ये दोनों भी मेहनत कर रहे हैं चूल्हे के पास। सॉरी भाई लेट हो गया। ये देखिए ये हमारे राज भाई, फुल ऑन तैयारी चल रही है, फुल ऑन एंजॉयमेंट हो रहा है, काफ़ी मज़ा आ रहा है, मेमोरीज रहेगी। ठीक है करते भाई, पहले क्या आएगा इसमें? भाई पहले इस करिएगा पानी सूख जाए, नहीं तो तेल चिड़चिड़ाएगा। नहीं पहले क्या जाएगा ये बताइए उसके बाद। भाई तेल डालेंगे। हाँ तेल किसका डालेंगे? अपन फॉर्च्यून लाएंगे। फॉर्च्यूनर, हम लोग फॉर्च्यूनर का तेल यूज करते हैं भाई। हाँ ठीक है, और उसके बाद इसका चम्मच तो ले आओ। बैगन की तैयारी हो रही है, बैगन का भरता ये बन रहा है, ये वाला। और यहाँ पे बैगन का मैडम छान रही है, आइटम रखा हुआ है, तैयार हो रहा है। आधा कार्यक्रम देखिए हो रहा है। ये देखिए दाल बना रही थी मैडम, दाल का हलवा हो गया है। ये हमारी हिमानी जी है। क्या दाल बनाई हुई है इन्होंने, इसके अंदर क्या बन रहा है? अच्छा ये दाल के लिए रेडी हो रहा है और ये चावल है, बहुत बढ़िया। दाल का हालत देखिए आप क्या किया हुआ है, ये भी लाइफ टाइम याद रहेगा। ये हमारी कुक है, जो भी इनसे शादी करे सोच समझ के करे। हलवा खिलाएंगे वरना ये बनाकर। लोग आगे बस ये कुछ काम नहीं कर रही है, बस ये जो है केवल टाइम पास चल रहा है इन लोगों का। तो चलो भाई हम, हाँ भाई ये कुछ बोलना चाहती है क्या? काम करना चाहती है? ओके ओके चलिए रेडी हो गया है, कुछ काम कर लेता हूँ। देसी बॉनफायर देखिए भाई क्या कर रहे हैं तुम लोग यार? भाई काम कर रहे हैं। हटा लो उसको, मसाले निकाल लेंगे, काट रहे हैं गरम मसाले का पैकेट है। टमाटर डालें, रेडी हो गया है देसी बॉनफायर। गाइस हमारी पार्टी स्टार्ट हो चुकी है, आप जैसे देख सकते हैं सेटअप फुल ऑन रेडी है। ये हमारी सारी कन्या बैठी है, इनको देखिए। इतना मजा आ रहा है गाइस कि कुछ कहीं ना जाए। आप देखिए पूरी महफिल लगी हुई है यहाँ पर। उस गली में कभी तेरा जाना हुआ,
जहाँ से जमाने को गुजरे जमाना भाई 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 बताओ तुम्हें क्या मेरे साथ क्या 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 हुआ भाई? बहुत कुछ हुआ लाइफ में। एक साज है तुमको हिलाओ जरा। ये देखिए अब हमारे बनना है गक्कड़। ये हमारे कार्तिक भाई बनना है। हाँ जी, ये बना रही है गक्कड़ मैम। इनको देखिए फर्स्ट टाइम ट्राई कर रहे हैं गक्कड़ बनाना। क्यों फर्स्ट टाइम ही है ना? हाँ। अरे अच्छा अच्छा अच्छा। हमारे जहाँ तक रेडी हो गए हैं। ये देखो भाई क्या गरम गरम टिक्कड़ बन रहा है। कार्तिक भाई एक गजल हो जाए भाई। प्रेम ऐसे है कि सुकूने इश्क उसके दिल से मेरे दिल को आया है। सुकूने इश्क उसके दिल से मेरे दिल को आया है। सुकूने रूह उसकी सुकूने जान उसकी रूह से मेरी रूह ने पाया है। क्या बात है? और मोहब्बत के सभी आयाम हमने छू के देखे हैं। मोहब्बत के सभी आयाम हमने छू के देखे हैं। मेरी तस्वीर को उसने उसे मैंने बनाया है। क्या बात है भाई? मेरी तस्वीर। अब कहानी आगे बढ़ी। प्रेम हुआ 6-7 साल प्रेम चला। उसके बाद क्या होता है, प्रेम जो है वो अपना रंग दिखा तो समझ में आता है कि जो प्रेम हुआ है वो सोना नहीं वो पीतल है। तो जमाने के हजारों रंग मुझे दिखला के जाती है। ठीक भाई ठीक। के जमाने के हजारों रंग मुझे दिखला के जाती है। फसाने के हजारों ढंग मुझे सिखला के जाती है। और भला हो उस खुदा का जो मैं फंस कर भी निकल आया। भला हो उस खुदा का जो मैं फंस कर भी निकल आया। यही जुमले लगा कर वो नए दिल भर बनाती है। यही जुमले लगा कर वो नए خططها من الصيف من يدك كنا بتعطيها كف خليك شقي عطي رقصة فريسة زيد عليها شوي عندي بيزة حق الاحجار اللي نعرفه صيده سوي لي وقفة دارة هيبة هيا نسوي رقصة بياض جيب لي واحد كرك يلا بياض طق سيارة بوليس يلا يلا سوي رقصة تعال رقصة المطرب ولا ستة في देखिए खाना बनाकर आ चुकी है भाई और फुल एंजॉय करने के लिए। ये देखिए ये हमारे महंग भाई। हमारा मैक्सिमम पूरा काम हो चुका है। ये हमारे दलजीत भाई है सिंगर भाई। मेरा नाम देवेश जादव है। ये भाई हमारे देवेश भाई है। मलंग ग्रुप का एक हिस्सा हूं। ये हमारा पूरा मलंग ग्रुप है। और ये मैम अभी गक्कड़ बना के निपट गई हैं और ये गक्कड़ बना रही हैं। ये देखिए ये देखो भाई बिल्कुल गोल्ड गक्कड़ परफेक्ट बना हुआ है। ये देखो भाई ये हमारे प्रिपरेशन हो गया है और एक कुछ टिक्कड़ बन रहा है। ये देखो भाई जैसे ही चीजें बनी वैसे खाना स्टार्ट हो गई। आधे से ज्यादा मटेरियल खत्म हो गया है भाई। ये लोग भाई पहले ही खा चुके हैं। तो भाई जो भी बना है सब कुछ लुट गया है। देखिए भाई बैठ के खा ही नहीं भाई। ये देखो भाई बैठ के खा रहे हैं भाई। सब निपट गया है। बेचारे भाई लोग हमारे बना रहे हैं और इन लोगों ने सब निपटा दिया भाई। देखो देखो भाई लोग अभी भी भाई लोगों को सुकून मिला है जब से भाई लोग काम करने में लगे हैं। भाई इन लोगों ने वही निपटा दिया था। भाई लोग हमारे चले गए थे अभी आए काफी लेट हो गए। भाई कहाँ गए थे तुम लोग? भाई देखो ये काफी गया राइस मांगने आई है। देखो खाने को छुपाना पड़ा है। हम लोगों को खाने को स्टोर करके यहाँ रखना पड़ा है क्योंकि सारी चीजें देखो बैगन तो खत्म ही हो गया है भाई। बैगन का भरता ये देखिए कैसे खा रही है। इनको देखिए क्यों इतना लेट हो रहा था आपके पास पता नहीं थी? देखिए भाई ये तो इसी में शुरू हो गए हैं। ये गक्कड़ खा चुके हैं अब चावल खाने के लिए आ गए हैं। भाई मुझे तो बहुत भूख लग रही। मैं ब्लॉग बना रहा हूं। मौजूद है
सस्ती आंच पे सिका हुआ रणवीर सिंह इधर इधर और एक सस्ती आंच पे सिका हुआ अरिजीत सिंह और एक सस्ती आंच पे सिका हुआ दिलजीत दोसांझ। ये तो तेज आंच पे साले सिखाया है। तेज आंच पे सिखाऊंगा। नहीं मुझे कंपेयर नहीं कर सकता आंच पे सिखाया है। कंपेयर मत करो मुझे। शायरी कार्तिक सुनाएंगे। सुनाओ सर। जो छोटे छोटे नए नए लोग होते हैं जो प्रेम करते हैं, नई नई लड़कियां प्रेम करती हैं 14 साल, क्या बात है, क्या बात है। 16 साल, 17 साल, तो क्या करती हैं कि नया प्रेम करके वो घर में छुपाती कि किसी को पता ना चल जाए कि उन्होंने प्रेम किया। बहुत बढ़िया। तो उसी पर मैंने कुछ लिखा था। क्या? कुमार विश्वास जो डॉक्टर हैं उनकी तर्ज है, उस पर शेर मेरे। थोड़ा सा छेद है काम करो। एक साले छेद जुट के बाद रोटी। भैया भाई स्टार्ट। भाई अपना बहुत अच्छा। मैं तो दोबारा पढ़ दूंगा, अर्ज करें वीडियो में भाई। उनको दिक्कत है। हाँ, वीडियो में छेद हो जाएगा। तो मैंने आपको समझाया कि कैसा क्या बिल्कुल भाई। बाजी चल। एक मिनट। कि जमाने की निगाहों से उससे कैसे बचाती है। क्या बात वाह है। वाह। प्रेम जो है वो छुपाई नहीं भावनी क्या बात है। कि जमाने की निगाहों से उससे कैसे बचाती है। किताबों में हमारे खत गुलाबों को छुपाती है। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। किताबों में हमारे खत गुलाबों को छुपाती है। बहुत बढ़िया। और जमाने में बता रखा है केवल दोस्त हूँ मैं बस। सबको बता के रखा है उसने कि जमाने में बता रखा है केवल दोस्त हूँ मैं बस। दोस्तों में बैठ हमको जहाँ अपना क्या बात बताती है, है। वाह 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 वाह। क्या बात। मैं कखा वांग रुल गई फुल्ला नाल मेरी नाजुक जिंदड़ी किसे बिच कढ़िया दे तू गम सजना दे मार मुकाया ते मैं अतरू बन के डूब गई। इसी के साथ मेरे भाई ने कुछ लिखा है आगे, उसको आगे लेके चलते हैं। इसका जवाब इन्होंने बोला है कि आप तो बेवफा और सितमगर न थे। तो जो कहा है कि आप तो बेवफा और सितमगर न थे, आपने किस लिए मुंह उधर कर लिया। तो इसके जवाब में आता है कि आई है सामने ये नई कश्मकश, आई है सामने ये नई कश्मकश, देखना चाहे हम पर यूं मजबूर है, देखना चाहे हम पर यूं मजबूर है। देखा तुमको तो फिर इश्क हो जाएगा, देखा तुमको तो फिर इश्क हो जाएगा, बस यही सोच के मुंह धर कर लिया। सादगी तो हमारी जरा देखी, एतबार आपके वादे पर कर लिया। मैं समझा था तुम हो तो क्या और मांगू, मेरी जिंदगी में मेरी आस तुम हो। ये दुनिया नहीं है मेरे पास तो क्या, ये दुनिया नहीं है मेरे पास तो क्या, मेरा ये भरम मेरे पास तुम हो। मगर तुमसे सीखा मोहब्बत हो तो दगा कीजिएगा, मुकर जाइएगा, नजर को गुजर जाइएगा। अरे नहीं, इसका वो तो रह गया जोड़ीदार। बहुत बढ़िया भाई, बहुत बढ़िया। सब लोगों ने पार्टी में खूब मस्ती की थी, खूब मज़ा आया था। काफ़ी लेट हो गया था, ब्लॉग आपको आगे का तो मैं दिखा नहीं पाया। मयंक भाई का बर्थडे बना जो कि इससे पहले आप लोगों ने देखा, और 12 बज गए हैं भाई। बहुत ही मज़ा आया, बहुत इन्जॉय किया सभी लोगों के साथ, और शायद ऐसी दोस्तों में पार्टी होना चाहिए। और लिटरली भाई ये पार्टी हमेशा के लिए एक यादगार, एक याद बन के रह गई, और काफ़ी मज़ा आया भाई दिल से।
और अब मैं चला हूँ अपने घर में, क्योंकि मेरे भी घर से कॉल आ गई है। और भाई अगर आप लोगों को ये ब्लॉग अच्छा लगा हो तो ज़्यादा से ज़्यादा इस ब्लॉग पर प्यार दें, और दिल से थैंक यू आप लोगों को। भाई अब मैं चला घर।